खाओ। बस। कहाँ से आए? मैं बरेली रोड होंडा शोरूम के पास से, मैं गोराबड़ा बरेली रोड होंडा शोरूम के पास से आई। अच्छा, तो क्या दिक्कत थी आपको? मेरे को ब्लड प्रेशर, शुगर, थायराइड, यूरिक एसिड सारी दिक्कतें थी और सूजन वगैरह, पूरी गांठों में सूजन, और क्या बोलते हैं, मैं चल फिर नहीं पाती थी। जब पहली बार आए तो क्या हालात थे आपके? जब पहली बार आई तो मैं यहाँ, मेरी हालात बहुत ख़राब थी, मैं चल फिर नहीं सकती थी ज़्यादा। भूख लगती थी, नहीं लगती थी? भूख भी नहीं लगती थी मेरे को, बहुत कम लगती थी। गैस, अपच? मेरे को गैस होती थी, बहुत ज़्यादा गैस थी मेरे को। अच्छा, तो यहाँ कैसे पता चला कि आप इधर पे कुछ चल रहा है करके? मैं इधर ही आई थी, मैं गोरापड़ाव में आई थी, किसी हमारे रिश्तेदार की डेथ हुई थी, तो मेरे को उधर से पता चला कि इधर क्या बोलते हैं, न्यूरोथेरेपी होती है करके। तो न्यूरोथेरेपी से आपको क्या फ़ायदा मिल रहा है, क्या नहीं मिल रहा? कितना फ़र्क है पहले की स्थिति और अभी की स्थिति में? क्योंकि आज आपको करीब करीब 3 महीना होने वाले हैं, तो इन 3 महीनों में अपने शरीर में क्या फ़र्क दिखा है और क्या नहीं दिखा है? इन 3 महीनों में मेरे शरीर में काफ़ी फ़र्क हो गया है। ऐसे मैं, जैसे मैं चल फिर नहीं पाती थी ज़्यादा, अभी 400-500 मीटर चल लेती हूँ आराम से। और क्या बोलते हैं, मेरे को नींद आती है, और सो नहीं पाती थी, मेरे को नींद नहीं आती थी, नींद आती है आराम से। खाना पीना भी खाती हूँ, भूख भी लगती है, और काफ़ी आराम है मेरे को, लगभग 40-50% आराम है अभी। 40-50% आराम है। और जब आपको तकलीफ़ होती है, आप कौन सी ऐसी तकलीफ़ें हैं जो कि अभी बताने के लायक है कि ये तकलीफ़ रह गई हैं, कि उस पे काम होना बाकी रह गया है? अभी मेरा लगभग, और चीज़ में तो मेरे को आराम है अभी, बस थोड़ा पैरों में और कमर में दर्द रह गया है। रह गया है। बाकी भूख ठीक ठाक लगती है? भूख ठीक ठाक लगती है, नींद ठीक ठाक आती है। गैस वैस कम? गैस कम है बिल्कुल, कभी कभार होती है, गैस नहीं होती है अभी। बाकी ओवरऑल आपको 50% के आसपास ठीक लग रहा है? हाँ जी, 50% के बराबर। हाथ पैरों में सूजन अभी कितनी रह गई है? सूजन भी कम हो रही है धीरे धीरे, बहुत ज़्यादा सूजन थी, कम हो गई अभी थोड़ा। जब सूजन होती थी उस समय क्या होता था? पैरों में क्या दबाने पे क्या गड्ढे बन जाते थे? हाँ, काफ़ी गड्ढे बन जाते थे हाथ पैरों में मेरे दबाने में। पूरे शरीर में ही सूजन होती थी, पैरों में ज़्यादा होती थी। पैरों में ज़्यादा होती थी? हाँ। अभी पैरों में ऐंठन दर्द वगैरह है कुछ चलने में? ऐंठन कम है अभी, अभी सूजन कम हो रहा है, तो अभी ऐंठन, अकड़न, जो ज़्यादा अकड़न थी वो कम हो गई है। अच्छा, चलो धन्यवाद आपका ये इन्फॉर्मेशन देने के लिए, क्योंकि ये हमारे लिए एक फीडबैक है उनके लिए भी जो बीमारियों से ग्रसित हैं और दवाई खा खा के परेशान हो गए हैं और आशा उनकी टूट गई है। तो वैसे भी न्यूरोथेरेपी को आशा, निराशा में आशा की एक किरण बोलते हैं हम लोग। तो ऐसा आपको फील हुआ क्या, निराशा में आशा की किरण? मैं तो निराशा से, मैं तो पूरी आशा की तरफ आ गई हूँ। मैं तो पूरी निराश थी, मैं ठीक, अब ठीक हो ही नहीं सकती हूँ करके। इससे पहले कहाँ कहाँ दिखाया था? मैंने इससे पहले तिकोनिया में, एस के गुप्ता के वहाँ 15 साल से इलाज चल रहा था मेरा। अच्छा। उसके बाद मेरा 1 साल बॉम्बे हॉस्पिटल में चला, कोई आराम नहीं हुआ मेरे को वहाँ से भी, लेकिन ब्लड प्रेशर, शुगर की दवाइयाँ मैं खाती थी। अच्छा। बाकी सूजन वगैरह सब ऐसी बनी रहती थी मेरी, गैस वगैरह वो कम नहीं होती थी। पेट साफ में भी दिक्कत होती थी? हाँ, पेट साफ में भी दिक्कत होती थी। अभी पेट साफ ठीक से हो पा रहा है? अभी ठीक है। अभी ठीक है। तो इन 3 महीनों के दौरान शरीर अभी कितना भारी है, कितना हल्का है? अभी हल्का हो गया थोड़ा। थोड़ा हल्का हो गया? हाँ। अभी चलने फिरने में थोड़ा सा, और जो सांस वगैरह में कोई दिक्कत है अभी? सांस में है, कभी कभार सांस फूल रही है मेरी, जैसे कोरोना हुआ था मेरे को 2 साल से, मेरे को बहुत ही सांस में दिक्कत थी, थोड़ा कम हो गई अभी। थोड़ा सा कम हो गई है? हाँ। चलिए ठीक है, धन्यवाद आप।